So another example for associativity is if x equals to minus 2 upon 3, y equals to 5 upon 7, and z equals to minus 1 upon 6, we need to verify associativity, right? Means हमें क्या करना है, x plus y plus z equals to x plus y plus z. The position of the bracket is changing and LHS equals to, LHS should be equal to RHS if it is verifying, right? Value substitute करेंगे, minus 2 upon 3 plus y is 5 by 7 plus z is minus 1 by 6. First bracket जो है वो हमारा यहाँ पर है, इसको हम consider करेंगे. Now we'll open the bracket. Question is minus 2 by 3 plus 5 by 7. इसको solve करेंगे, LCM क्या आएगा, 21. The LCM of 7 and 3 is 21. 3 7s are 21 plus 7 3s are 21. ठीक है, अगली स्टेप में हो जाएगा माइनस 14 प्लस 15 अपॉन 21. इसका रेस्ट ऑफ द पार्ट जो है माइनस 1 बाय 6 प्लस माइनस 1 बाय 6. पहले हम पूरा LHS सॉल्व करते हैं, इसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं. माइनस 14 प्लस 15 तो 1 हो जाएगा, प्लस 1 होगा बिकॉज ग्रेटर नंबर इज 15. नाउ इसकी प्लेस पर कितना आ गया, 1 बाय 21. नाउ वी कैन ओपन द ब्रैकेट, प्लस माइनस इज माइनस. ठीक है, अब इसका LCM लेंगे. द LCM ऑफ 6 एंड 21 इज 42. 21 2s are 42. सिमिलरली 6 7s are 42. सो 2 माइनस 7 अपॉन 42 एंड फाइनली इट इज माइनस 5 अपॉन 42. दिस इज आर LHS, राइट? नाउ विल सॉल्व द RHS. क्योंकि जगह कम थी तो पहले मैंने LHS को अच्छे से सॉल्व किया. नाउ RHS ये हम लिख देंगे, दिस इज RHS एंड दिस इज LHS. LHS मीन्स लेफ्ट हैंड साइड, RHS मीन्स राइट हैंड साइड. x plus y plus z, the position of brackets is here. x put करेंगे minus 2 by 3 plus in place of y 5 by 7 plus in place of z negative दिया हुआ है, means minus 1 by 6. ठीक है, अब हम इसे ओपन करेंगे. माइनस 2 बाय 3 प्लस, पहले हम अंदर पार्ट सॉल्व करेंगे. 5 बाय 7 प्लस माइनस इज माइनस, राइट? 2 बाय 3 एज इट इज रहेगा. अभी हमारा ये पार्ट सॉल्व होगा. एलसीएम इज 42 बिकॉज द एलसीएम ऑफ 6 एंड 7 इज 42. 7 6 आ 42, 6 7 आ 42. अभी हम इसे कंटिन्यू करेंगे. 2 बाय 3 प्लस 6 5 इज 30 माइनस 7 अपॉन 42. 2 बाय 3 प्लस 30 माइनस 7 इज 23 अपॉन 42. ये यहां कंटिन्यू होगा. नाउ आवर क्वेश्चन इज 2 बाय 3 प्लस 23 अपॉन 42, राइट? द एलसीएम ऑफ 3 एंड 42 इज 42. 3 14 3 इज 42, तो यहां पे क्या आ जाएगा, 2 इंटू 14 प्लस 42 वन ज 42, 14 टू ज 28 प्लस 23
I think there is something wrong I have written. It was minus 2 by 3, minus 2 by 3, minus 2 by 3. It is minus 2 by 3, minus 2 by 3. So, you have a minus that. I forgot to write minus. So, I am correcting. It was minus 2 by 3. Right? 42. Now, minus plus is minus. Means 28 minus 23, 5. The sign is greater number ka sign. So, negative upon 42. So, ye answer jo hai box mein, this is the answer of right hand side and this is the answer of left hand side and both are equal. So, you can write these three numbers are verifying associativity. Theek hai? So, aise hame aur bahut si question practice karna hai. Abhi maine chote chote questions liye hai. Ab inka level jo hai wo harder hota jayega जब हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज द सम ऑफ टू रैशनल नंबर इज माइनस 3 बाय 5. इफ वन इज द माइनस 9 बाय 20 फाइंड द अदर. नाउ इट इज अ प्रॉब्लम सम. द सम ऑफ टू रैशनल नंबर आई एम राइटिंग इन शॉर्ट आर is minus 3 upon 5. If 1 is the minus 9 upon 20, then find the other rational number. A rational number ko in short I can write R also. Theek hai? दो नंबर का सम माइनस 3 बाय 5 दिया है. मीन्स मान लीजिए हमारे पास दो रैशनल नंबर हैं. फॉर एग्जांपल टू रैशनल नंबर्स आर 2 लेट टू रैशनल नंबर्स आर एक्स एंड वाई. व्हाट दे आर सेइंग द सम ऑफ दीस टू मीन्स एक्स एंड वाई is equal to minus 3 by 5. Simple linear equation. Like I am saying the sum of the age of me and suppose the student name is Ayush. The age of me and Ayush is 52. So, hum dono ko kya karenge? Add kar denge. Equals to 52. Aise humne bahut sare sums linear equation mein practice kiye hue. The age of father and son is 42. 52, 65, जो भी whatever. तो हम क्या लिखते हैं father plus son equals to whatever 55, right? तो in the same way the sum of two rational number is equals to minus 3 by 5. Now in question they are clearly saying if 1 is 9 by minus 9 by 20 means in place of anyone. उन्होंने mention नहीं किया है कौन सा number, कोई भी एक number is minus 9 by 20. So, what I have written? मैंने उसकी जगह substitute कर दिया minus 9 by 20. Right? अब हम इसे solve करेंगे. अब हमें other number find करना है. Means यहाँ पर हमें y find करना है. So, इस number को हम right hand side पर transfer करेंगे. Minus 3 by 5. ये पूरी term जो है, जब इस side जाएगी, तो नेगेटिव में चली जाएगी. ओके मींस हमारा सिंपल लीनियर इक्वेशन एक एग्जांपल देती हूँ मैं. ए प्लस बी इक्वल टू 40 एंड ए इज 18. सो फाइंड बी. हम ऐसे ही लिखेंगे ए प्लस बी इक्वल टू 40. वन नंबर इज 18 एंड नाउ वी नीड टू फाइंड बी इक्वल्स टू. ये नंबर राइट हैंड साइड पे जब जाएगा जो भी ये नंबर है उसका ऑपोजिट साइन हो जाएगा. मीन्स माइनस में चला जाएगा. इन द सेम वे दिस इज अ रैशनल नंबर. होल ब्रैकेट इज अ रैशनल नंबर. ये पूरा के पूरा जब राइट हैंड साइड शिफ्ट होगा तो माइनस में चला जाएगा. अब हम इसे सॉल्व करेंगे. देखिए इसलिए मैं बार बार आपको कह रही हूँ कि ब्रैकेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और जब भी हमारे पास कोई भी रैशनल नंबर नेगेटिव में है तो एटलीस्ट उसे तो आप ब्रैकेट में ही रखिए.
देखिए यहां पर, क्योंकि ये नंबर ब्रैकेट में है और ये एक और माइनस है, तो सॉल्व करना इजी हो जाएगा, है ना। तो इसलिए ब्रैकेट की जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है। नाउ इसको हम कंटिन्यू करेंगे, y इक्वल्स टू माइनस 3/5, तो एज इट इज हो जाएगा। नाउ माइनस माइनस इज प्लस, सो हमारा क्या हो जाएगा 9/20। अब हम एलसीएम लेंगे, द एलसीएम ऑफ 5 एंड 20 इज 20, 5 4 20, सो माइनस 3 × 4, 21 20, 9 × 1, ये हो जाएगा -12 + 9/20, सो फाइनली इट इज -3/20, राइट। इसको आप वेरीफाई भी कर सकते हैं, आपके पास y आ चुका है और x दिया हुआ था, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आंसर क्या आना चाहिए, -3/5। देखिए मैं आपको वेरीफाई करके बताती हूं, इधर वेरिफिकेशन। सबसे पहले हम वैल्यूज लिख लें, x कितना दिया हुआ था, वन नंबर इज -9/20 एंड अनदर हमने फाइंड कर लिया, दैट इज -3/20, ठीक है। इन दोनों को अगर हम ऐड करते हैं देन इट शुड बी इक्वल टू -3/5, बिकॉज इट इज गिवन इन द क्वेश्चन, द सम ऑफ टू नंबर्स इज -3/5। अब देखिए, नाउ विल पुट द वैल्यू फर्स्ट एंड सेकेंड, एंड जो आंसर आना चाहिए आफ्टर सॉल्विंग, इट शुड बी इक्वल टू -3/5। अभी हम इसको ओपन करें ब्रैकेट को, 9/20 प्लस माइनस इज माइनस, राइट, 3/20। नाउ एलसीएम इज 20, -9 - 3 विच इज इक्वल टू -12/20। मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि जब भी हमारे पास रैशनल नंबर कुछ भी सॉल्व के आता है, अगर वो फर्दर सॉल्व हो रहा है सिंपलेस्ट फॉर्म में और लोएस्ट फॉर्म में, तो हमें सॉल्व करना ज़रूरी होता है, राइट। जब तक वो लोएस्ट टर्म में सॉल्व होता जा रहा है तो हमें उसे कंटिन्यू करना पड़ता है, कब तक, जब तक उनका फैक्टर वो खुद ना हो जाए, ठीक है। तो इसके हम इसे 4 से कट करेंगे, 4 3 12, 4 5 20, सो फाइनली इट इज इक्वल टू -3/5। देखिए राइट हैंड साइड पे क्या था, -3/5, तो हमने इसे वेरीफाई भी कर दिया। जरूरी नहीं है कि आप इसे वेरीफाई करें, क्वेश्चन में अगर मेंशन हो तभी आप वेरीफाई करें, बट हमने सही किया है या नहीं ये आंसर चेक करने के लिए हम वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। सो दिस वॉज द सिंपल प्रॉब्लम सम, जिसमें हमें द सम ऑफ टू नंबर दिया हुआ था। Another simple problem is, what number should be added to -5/8, so get 5/9. What number should be added to -5/8? Is to get 5/9, means इस नंबर में हम क्या ऐड करें, सो हमारा आंसर जो है वो 5/9 आ जाए, ठीक है। इसके लिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, 10 में हम क्या ऐड करें कि आंसर हमारा 19 आ जाए। तो आप इमीडिएटली क्या बोलेंगे, मैम 10 में हम 9 ऐड कर दें तो आंसर हमारा 19 आ जाएगा। बट ये 9 आया कहाँ से, यस, हमने 19 में से 10 को सब्ट्रैक्ट किया, सो आंसर हमारा क्या आया, 9। तो हमने कहा 10 में अगर हम 9 ऐड कर दें देन आवर आंसर इज इक्वल टू 19। एक और एग्जांपल लेते हैं, 25 में हम क्या ऐड करें कि आंसर हमारा 45 आ जाए। सो व्हाट विल डू, विल सब्ट्रैक्ट 45 - 25 विच इज इक्वल टू 20। आप इमीडिएटली 20 बोलेंगे एंड जब चेक करेंगे तो देखिए 20 + 25 इज 45,
मीन्स लॉजिक जो है हमारे सिंपल नेचुरल नंबर में जो हम लॉजिक लगाते थे, भले ही यहां पर हम रैशनल नंबर पढ़ रहे हैं बट लॉजिक विल बी द सेम, राइट। सो हम कैसे लिखेंगे, माइनस 5/8 में हम x ऐड करेंगे सो आंसर विल बी 5/9, ठीक है। माइनस 5/8 में हम x ऐड करेंगे, हमने यहाँ x क्यों लिखा है, क्योंकि हमें इनका सब्ट्रैक्शन नहीं पता, वो इजी क्वेश्चन था, वहां पर हमने पूछा था 10 में हम क्या ऐड करें कि 19 आ जाए, सो इमीडिएटली यू सब्ट्रैक्टेड 19 एंड 10 एंड द आंसर इज 9, बट इन दिस केस दीज आर रैशनल नंबर, सो विदाउट एलसीएम वी कैन नॉट सॉल्व ओरली, राइट, वर्बली हम इसका आंसर नहीं बता सकते। सो हमने एक वेरिएबल लिया कि माइनस 5/8 में हम x ऐड करेंगे सो द आंसर विल बी 5/9, ठीक है। अब हमें x निकालना है क्योंकि वो नंबर हमें नहीं पता है, ये टर्म जो है इस साइड चली जाएगी, जब ये राइट हैंड साइड पे जाएगी सो एज आई टोल्ड यू जो भी है वो उसका साइन चेंज हो जाएगा, यहां पर ये होल टर्म इट वॉज इन प्लस सो इट विल गोस इनटू माइनस, ठीक है। नाउ x ब्रैकेट ओपन करेंगे, 5/9 माइनस माइनस इज प्लस 5/8, इसका एलसीएम ले लेंगे हम, 72 एलसीएम आएगा, 9 8 is 72, सो इट विल 5 × 8 प्लस 8 9 is 72, तो 5 × 9 40 + 45/72, सो आंसर इज 85/72, बट इसको हम ओरली नहीं कर सकते थे क्योंकि ये दो रैशनल नंबर है, इनको इमीडिएटली सॉल्व करना आसान नहीं होता है, तो हमने क्या किया, हमने लॉजिक वही लगाया जो सिंपल नेचुरल नंबर में हम लगाते थे एंड विद यूजिंग द सेम लॉजिक वी हैव क्रिएटेड द इक्वेशन एंड देन वी फाउंड द वैल्यू ऑफ एक्स। मींस इस नंबर में अगर हम 85/72 ऐड करेंगे तब हमारा आंसर जो है वो 5/9 आएगा, राइट। नेक्स्ट इज व्हाट शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम -3/4 to get 5/6 means इसमें से हम इस नंबर में से हम क्या सब्ट्रैक्ट करें सो वी गेट 5/6, राइट। सेम पैटर्न है जो हमने अभी पढ़ा, इस नंबर में से हम क्या सब्ट्रैक्ट करें, सो लेट वी आर सब्ट्रैक्टिंग x फ्रॉम दिस नंबर सो वी गेट 5/6, राइट। इसको भी हम सिंपल नेचुरल नंबर में से लेते हैं, वही एग्जाम्पल लेते हैं हम, 10 में से हम क्या सब्ट्रैक्ट करें कि हमें 2 मिले, व्हाट शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 10 टू गेट 2। आप इमीडिएटली कहेंगे मैम 10 में से 8 सब्ट्रैक्ट करें देन विल गेट 2, हाउ यू गॉट द आंसर 8, यू हैव सब्ट्रैक्टेड 10 - 2, सिंपल, तो आपको मिल गया 8, तो आपने इमीडिएटली कह दिया कि 10 में से 8 सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो आंसर क्या आएगा 2। एक और कोई एग्जांपल लेते हैं, 40 में से हम क्या सब्ट्रैक्ट करें कि वी गेट 25, राइट। आप इमीडिएटली कहेंगे 40 में से 15 सब्ट्रैक्ट कर दीजिए मैम तो हमें क्या मिल जाएगा 25। आपने कैसे निकाला, आपने 40 में से 25 को सब्ट्रैक्ट किया सो आंसर आ गया 15, बट हेयर इट इज अ कॉम्प्लिकेटेड केस बिकॉज दीज टू आर रैशनल नंबर सो वी कांट से ओरली, ठीक है। सो हमने क्या किया, हमने वो 15 या हमें 8 जो नहीं पता था उसे हमने एक वेरिएबल का नाम दे दिया विच इज x। सो इस नंबर में से अगर हम x सब्ट्रैक्ट कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा 5/6। Now we'll find the x.
अभी हम इस इक्वेशन में x को या तो राइट हैंड साइड पे ले जा सकते हैं या इस टर्म को हम राइट हैंड साइड पे ले जा सकते हैं, विच एवर इज कन्वीनियंट वी कैन यूज, राइट। सो वील शिफ्ट द एक्स टू दिस एंड 5/6 को इधर, या हम -3/4 को उधर ले जाएंगे। हम -3/4 को ले जाते हैं, यहां पर है हमारे पास -x, ये टर्म राइट हैंड साइड जाएगी तो माइनस में जाएगी, राइट। 5/6 -s प्लस 3/4, हम इसे सॉल्व कर लेंगे। 6 एंड 4 का एलसीएम जो है 12 आएगा, 6 2 12 मीन्स 5 into 2, 4 3 12, 3 into 3, सो इट इज 10 plus 9 upon 12 मीन्स 19/12 इज योर आंसर, राइट। अब हमारा आंसर अभी नहीं आया, -x = 19/12, बट हमें -x तो नहीं निकालना है, हमें क्या निकालना है, x। सो विल शिफ्ट दिस माइनस राइट हैंड साइड, सो योर आंसर इज -19/12। आंसर इज नॉट 19/12, योर आंसर इज -19/12। ये हमने क्या किया, जब हमने इस टर्म को राइट हैंड साइड पे शिफ्ट किया। ना इसी का दूसरा तरीका, अगर आपको लग रहा है कि मुझे एक्स को शिफ्ट करना है जो आपको कन्वीनियंट है आप वो करिए, बट केयरफुली करिए, ठीक है। मैथ्स में कोई स्पेसिफिक रूल्स नहीं होते, बट आप जो भी कर रहे हैं एक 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 साइन को ध्यान में रखते हुए ही करेंगे। हमारा ये पार्ट था, इक्वेशन था -3/4 -x = 5/6। इन फर्स्ट केस वी हैव शिफ्टेड -3/4, नाउ वी आर शिफ्टिंग x, राइट। ये एज इट इज -x को हमने इधर शिफ्ट किया एंड नंबर हमने इधर कलेक्ट किए, नंबर एक साइड। दिस रैशनल नंबर इज पॉजिटिव, सो इट विल कम इन द लेफ्ट साइड एंड इट विल कन्वर्टेड इनटू नेगेटिव। नाउ हियर इट इज -x, व्हेन इट विल गो टू द राइट हैंड साइड इट विल कन्वर्ट इनटू x, ठीक है। अब हमारे पास ये आ चुका है, अब हम इसे सॉल्व करेंगे। -3/4 -5/6, सेम पैटर्न, एलसीएम इज 12, -3 into 3, 6 2 12, 2, इट इज 9 -10/12 मीन्स -19/12, यानी हमारा क्या गया, -19/12 = x। अब हमें साइन कन्वर्शन की जरूरत नहीं है बिकॉज वी गॉट द वैल्यू ऑफ x। इन दिस केस वी गॉट द वैल्यू ऑफ -x, सो वी हैव शिफ्टेड दिस साइन टू राइट हैंड साइड। बट अगर हमने ये पैटर्न को फॉलो किया तो डायरेक्टली हमारे पास x आ गया है। जो आप करना चाहें वो आप फ्री हैं, जो आपको इजी लगे, बट एक्यूरेसी मेंटेन होना जरूरी है। सो स्टूडेंट, दिस वॉज द थर्ड प्रॉब्लम सम विच वॉज वॉट शुड बी सब्ट्रैक्टेड टू जो भी नंबर है टू गेट दिस। तो आपको लॉजिक वही लगाना है कि इन दोनों को अगर हम माइनस कर दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। सो ये बहुत छोटे छोटे सम्स थे जिन्हें हमें बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करना है। सो स्टूडेंट्स, नाउ आई एम कॉम्प्लिकेटिंग द क्वेश्चन, सो आपको और मजा आएगा करने में। देखिए, अभी हमने दो टर्म लिए, दो रैशनल नंबर, देन वी सॉल्व 3 रैशनल नंबर, नाउ आई एम टेकिंग 4 रैशनल नंबर। फाइव 3/7 प्लस -6/11 प्लस -8/21 प्लस 5/2। देखिए, जब तक क्वेश्चन का लेवल ना बढ़े हमें क्या मजा आएगा, तो इसलिए हमने 4 टर्म ले ली और वो भी डिफरेंट, कोई प्लस है कोई माइनस है। अब नाउ हाउ आई विल सॉल्व, आई कैन सॉल्व बाय 2 मेथड्स। पहले हम सिंपल सॉल्यूशन करेंगे। अगर आपको ये क्वेश्चन दिया है तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले आप ब्रैकेट्स ओपन करेंगे, 3/7 प्लस माइनस इज माइनस,
right? Plus minus is minus and 5 upon 22. Then you will find the LCM. So, 7, 11, 21 and 22 ka jo LCM hai, LCM of 7 is 462. ठीक है, ये आपके लिए एक्सरसाइज है, आप खुद करेंगे. नाउ जब हम इसका एलसीएम लेंगे, मैं स्टेप यहां से मिटा रही हूं जिससे हमारे को थोड़ा सा स्पेस मिल जाए. एलसीएम जो है हमने ऑलरेडी बता दिया आपको, एलसीएम इज 462. नाउ 462 राइट. अब हम इसे सॉल्व करेंगे. 7 का टेबल हम लर्न करेंगे कि 462 हमें मिल जाए एंड देन उसका मल्टीप्लाई हमारा 3 से होगा. सो 3 इंटू 66 माइनस 11 फोर 42 6 इंटू 42 21 टू मीन्स 22 मिलेगा. 8 इंटू 22 माइनस इट इज 21 5 इंटू 21. ये आप डिवाइड देके सॉल्व करेंगे जैसा एलसीएम का प्रोसेस होता है. नाउ दिस इज इक्वल टू 198 माइनस दिस इज इक्वल टू 252 माइनस दिस इज इक्वल टू 176 माइनस 105 होल अपॉन 462. ठीक है, अब देखिए प्लस का नंबर ये है एंड ऑल आर माइनस. तो क्या होगा, सॉरी ये वाला जो है हमारा प्लस है. दीज टू नंबर आर पॉजिटिव एंड दीज टू आर नेगेटिव. तो हम इन दोनों को सेपरेटली सॉल्व कर लेंगे एंड फाइनली आंसर विल इक्वल टू माइनस 125 अपॉन 462 राइट. बट ये बहुत ही लंबा प्रोसीजर है, इट्स वेरी लॉन्ग और ये चार टर्म है तो इनको मैनेज करना भी हमारे लिए थोड़ा मुश्किल है राइट. इसी क्वेश्चन को अगर हम एसोसिएटिव एंड कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के थ्रू सॉल्व करने की कोशिश करते माइट बी हमारा जो है सॉल्यूशन इजी होता. पहले हम करके देखेंगे देन वी विल कंक्लूड विच इज बेटर राइट. हम खुद डिसाइड करेंगे कि विच वन इज बेटर वे. नाउ सेकेंड पार्ट, सेकेंड मेथड. क्वेश्चन हमारा ये दिया हुआ है, स्टूडेंट 7 एंड 21, इनका एलसीएम हमें ऑलरेडी पता है कितना होता है 21. क्यों ना हम इन दो टर्म को साथ ले लें राइट. एंड इन द सेम वे 11 एंड 22, इनका एलसीएम कितना होता है 22. तो क्यों ना हम इन दो टर्म को टुगेदर कर दें, शायद हमारे सॉल्यूशन इजी हो जाए. बट जब तक हम करके नहीं देंगे हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि विच इज इजियर राइट. तो अब हम करके देखेंगे. हमारा जो क्वेश्चन है 3/7 हम कलेक्शन करेंगे 3/7 एंड 8/21 जो है वो माइनस का है, उसको हम एक ब्रैकेट में डाल देंगे. हमने क्या यूज किया, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है कि आप कोई भी रैशनल नंबर है उनकी पोजीशन को एक्सचेंज करके सॉल्व कर सकते हैं. ये कलेक्शन कर लिया हमने. अब सिमिलरली हम कौन सी टर्म लेंगे, ये वाली एंड ये वाली. तो हम क्या करेंगे, प्लस माइनस 6/11 प्लस 5/22 दिस इज बाय यूजिंग, आई एम राइटिंग इन शॉर्ट, कम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिव राइट. अब हम इन्हें सॉल्व करेंगे. 7 एंड 21 का एलसीएम क्या है, देखिए कितना सिंपल एलसीएम आया. यहां पर एलसीएम बॉस 462, फिर एक एक टर्म के लिए हमें टेबल रीड करना पड़ा, डिवाइड करना पड़ा, देन जो आया उसका मल्टीप्लाई करना पड़ा, तो थोड़ा सा बड़ा हो गया राइट. गलत ये नहीं है बट इट इज क्वाइट लेंदी. नाउ 7 3 21 21 21, देखिए कितना आसान हो गया ये टर्म. प्लस सिमिलरली एलसीएम इज 22, 11 2 22,
प्लस 22 22 22 22, तो 5 into 1, कितना सिंपल हमारा ये क्वेश्चन हो गया। 3 3 9 8 21 प्लस यहाँ पर हमारा क्या आया, -12 + 5/20। इसको हमने सॉल्व किया तो इट इज़ 1/21, एंड इसे हमने सॉल्व किया तो ये हमारा आया -7/22। प्लस माइनस इज माइनस, तो हम अब नेक्स्ट स्टेप में लिख सकते हैं 1/21 - 7/22। ठीक है, अब हम इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे इनका एलसीएम कितना आएगा, 462। 21 22 जा 462, क्योंकि हम ऑलरेडी अभी कर चुके हैं। माइनस सिमिलरली 22 का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 21 आएगा, 7 into 21। ठीक है, अब जब हम इसे ओपन करेंगे 22, दिस इज 7 1 7 7 2 14 upon 462, सो फाइनली इट इज -125 upon 462। सो नाउ यू कैन डिसाइड बाय योर ओन विच वन इज बेटर। मीन्स उन लोगों ने जो मैथ्स में हमें प्रॉपर्टीज बताई हैं, जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी हैं, वो कितनी इम्पॉर्टेंट है, उनका यूज क्या है, इस क्वेश्चन के थ्रू आपको समझ में आया होगा कि व्हाई वी हैव लर्न कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, व्हाई वी हैव लर्न एसोसिएटिविटी। राइट, देखिए हमने यह किया तो हमारा क्वेश्चन 2 parts में हो गया, तो थोड़ा कॉम्प्लिकेशन जो है वो कम हो गया और एलसीएम भी इजी गोइंग में निकल गए, एंड फाइनल जो टर्म आई उसका एलसीएम हमने निकाल के उसे सॉल्व कर लिया। सो दिस इज द एक्चुअल राइट वे टू सॉल्व 4 terms or 5 terms। इवन दिस इज गुड बट दिस इज क्वाइट लेंथी, सो वी विल प्रिफर सेकेंड मेथड जिसमें हम प्रॉपर्टीज के थ्रू उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।